या लाइफ? वेलकम ऑल टू म्यूजिक वरांडा. वेलकम ऑल ओवर टू अनिला जी. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. इतना सूदिंग आपने गाया और ये गजल ही इतनी सुंदर है. एंड दिस होल सो गुड फॉर म्यूजिक वेरांडा, क्योंकि म्यूजिक वेरांडा एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसने हमें इस डिफिकल्ट टाइम में, यू नो, इट वॉज समथिंग लाइक एक घना साया दिया जिसको जिसने हमको. So we're very thankful to Music Veranda. और personally मेरे को तो बहुत ज्यादा relief मिला Music Veranda से. I'm sure everyone who's part of it has been benefited and has gained so much because of the positivity. और आज जैसे कि हम लोग सब इकट्ठा हुए हैं, gather हुए हैं, जगजीत सिंह साहब की पुण्यतिथि कल है, उसको उनको याद करने के लिए, तो ये गजल ऐसा लगता है उन शख्सियत के लिए ही है, क्योंकि उनकी शख्सियत ही इतनी सुंदर थी और बाकी इतने सारे एडमायरर्स हैं. तो मेरा आज का आज इतना ही बोलना बहुत है. लेकिन मैं ये प्रोग्राम कैसे क्यूरेट हुआ मैं ये जरूर बताना चाहूंगी. कल एक्चुअली विनीत जी पंछी वो बहुत सुंदर एक प्रोग्राम ऑलरेडी क्यूरेट कर रहे हैं, तो हम लोगों ने इतना नहीं सोचा था कि आज हम ये प्रोग्राम करेंगे. लेकिन कहीं ना कहीं मन में इंस्पिरेशन थी और एक पुश होती है. तो डॉक्टर अपर्णा, आई एम वेरी थैंकफुल टू डॉक्टर अपर्णा, यू नो, जो कि काफी दिन से मेरे को रिमाइंड करा रही थी कि जगजीत सिंह साहब की पुण्यतिथि है और हमें जरूर याद करना है. तो आज सुबह ही हम लोगों ने फिर सबने डिसाइड किया कि नहीं, हम लोग याद करेंगे जगजीत सिंह साहब को इस सुंदर शाम पे. सो आई वुड रिक्वेस्ट नाउ नीना टू काइंडली टेक अप अहेड इन दिस जर्नी एंड टेल अस समथिंग मोर अबाउट जगजीत सिंह साहब. ओवर टू यू नीना. थैंक यू सो मच. Good evening, everyone, and a warm welcome to Music Veranda. Thank you so much, Anila. Duniya jise kehte hain jadoo ka khilona, mil jaye to mitti hai, ho jaye to sona. Rewind to his iconic songs from film Earth, Jhuki Jhuki Si Nazar and Tum Jo Itna Muskura Rahe Ho, and that timeless ode to the feeling of love. And who can forget Hosh Walon Ko Khabar Kya, Photo Se Chulo Tum, The Longing, The Pain of Separation, Unrequited Love, Silent Admiration. Yes, I'm talking about none other than the legend Jagjit Singh sir, the Ghazal King or the King of Ghazal, an Indian born ghazal and bhajan singer lovingly known as Jagjit Singh sir, was born on 8 February 1941 in Sri Ganganagar in Rajasthan into a Punjabi Rangariya Sikh family. His original name was Sri Jagmohan Singh Dhiman. He began his professional career in 1961 by undertaking singing and composing assignments at All India Radio Jalandhar station. He sang in numerous languages. He was a music director, composer and singer. His style of composing and gaiki, that means singing, is considered as bol pradhan, one that lays emphasis on words. He highlighted this in his music for films such as Prem Geet, Arth, Saath Saath, T
टीवी सीरियल्स लाइक मिर्जा गालिब एंड कहकशां. He has also performed deeply devotional bhajans. He was regarded as one of the India's most influential artists. He is the only composer and singer to have composed and recorded songs written by the former Prime Minister of India, Sri Atal Bihari Vajpayee ji, also a poet, in two albums. The latest, by Sudarshan Phake, was the best-selling album with his lifetime hit, Wo Kagaz Ki Kashti, Wo Barish Ka Pani, a biography of Jagjit Sir, entitled Beyond Time, based on about 40 hours of interviews, which is released in 2012. A biopic documentary by the name of Kagaz Ki Kashti has been made on his life journey of Jagjit Sir, who broke through the norms and revolutionized the ghazal scenario. The film, directed by our very own Brahmanand Sir, Music Veranda is very fortunate to have guidance and love of Brahmanand Sir. Thank you so much, sir. Jagjit Sir was awarded with Padma Bhushan, India's highest civilian award, Sahitya Academy Award, State Government of Rajasthan awarded Jagjit Sir with Rajasthan Ratna, and Swar Kokila Lata Mangeshkar ji Samman by MP government, and many more such prestigious award he received. Jagjit Sir turned 17 February 2011. To celebrate his birthday, he committed 70 concerts in different parts of the world. Though the legend breathed his last on October 10, 2012, his soulful voice continues to resonate for ghazals, aficionado around the world. Thank you so much. Can we have a big round of applause for the legend Jagjit Singh Sir? Now, as he also sung beautiful devotional songs, I request Apra to sing a Ganesh Vandana. Good evening, everyone. आज मैं आप सभी के सामने जगजीत सिंह द्वारा गाई गई एक बहुत ही खूबसूरत गणेश वंदना प्रस्तुत करना चाहूंगी. गाइए गणपति जग वंदना, गाइए गणपति जग वंदना, शंकर सुवन भवानी नंदन, शंकर सुवन भवानी नंदन, गाइए गणपति जग वंदना, गाइए गणपति जग वंदना, सिद्धि सदन गज वदन विनायक, सिद्धि सदन गज वदन विनायक, कृपा सिंधु सुंदर सब लायक, कृपा सिंधु सुंदर सब लायक, शंकर सुवन भवानी नंदन, शंकर सुवन भवानी नंदन, गाइए गणपति जग वंदना, मोदक प्रिय मोद मंगल दाता, मोदक प्रिय मोद मंगल दाता, विद्या भारती बुद्धि विधाता, विद्या भारती बुद्धि विधाता, शंकर सुवन भवानी नंदन, शंकर सुवन भवानी नंदन, गाइए गणपति जग वंदना, गाइए गणपति जग वंदना, गाइए.
गणपते जगवंदना। बहुत सुंदर, थैंक यू एवरीवन। थैंक यू अप्सरा एंड थैंक यू सो मच। एंड वी हैड मनीषा फ्रॉम जयपुर, नीना फ्रॉम जयपुर एंड अप्सरा फ्रॉम विदिशा। So this is the magic of Music Veranda, that today admirers from all across the world are here to celebrate the legendary Ghazal Maestro Jagjit Singh Sahab. So I would like to now introduce Dr. Aparna to our show. Dr. Aparna, we are very happy that she's a part of Veranda. She's Jaya Mehta ji, she introduced us to her. उनकी मदर हैं और शी इज अ वेरी वेरी बिग एडमायरर ऑफ जगजीत सिंह साहब। सो आई वुड लाइक टू स्टार्ट दिस प्रोग्राम फ्रॉम डॉक्टर अपर्णा। एंड फॉर दैट आई वुड रिक्वेस्ट नीना टू काइंडली रीड हर इंट्रोडक्शन, हर ब्यूटीफुल इंट्रोडक्शन विद रिस्पेक्ट टू जगजीत सिंह साहब। थैंक यू नीना। यस, ऑनर्ड। थैंक यू सो मच अनिला एंड वेलकम मैम। जस्ट या सो या आई गो Dr. Aparna Chattopadhyay, formerly professor in Leading Research Institute of Delhi, New Delhi, was very closely associated with Jagjit Singh Ji for over two decades. As a connoisseur of Jagjit Singh's work, she wrote several articles on Jagjit Singh's music albums, which have been published in the Hindustan Times, Life Positive magazine, Midday, and other leading papers in magazines over the years. As a columnist of Hindustan Times for over 5 years, she has contributed several write-ups on music and psychology. She has authored a number of books on psychology, spirituality, and a collection of her own Urdu poetry. Being an ardent fan of Jagjit Ji, she has sung his choicest devotional songs in a CD titled Samarpan, which she has dedicated to Jagjit Ji. Impressed by her in-depth writing on the subjects of his music, Jagjit Singh Ji himself invited her for a meeting after reading her articles. Thereon, she was personally known to him and would meet Jagjit Ji at all his live music concerts held in Delhi. So proud of you, ma'am. Welcome to Music Veranda. Thank you so much. Thank you so much. एक चीज मैं बोलना चाहूंगी डॉक्टर अपर्णा के लिए, द बेस्ट थिंग, आई वाज टॉकिंग टू जया जी और उन्होंने, हम लोग बात कर रहे थे जगजीत सिंह साहब के बारे में, और उन्होंने बोला मेरी मदर ना हमको एक मूवी ले गई थी कागज की कश्ती। सो यू नो दैट इज व्हाट आई, इज सो इम्प्रेसिव दैट अ मदर टेकिंग हर चिल्ड्रन टू अ मूवी ऑफ जगजीत सिंह साहब, तो इससे बड़ी क्या बात हो सकती है। सो ओवर टू यू डॉक्टर अपर्णा, और कुछ बताएं अपनी जर्नी के बारे में। Welcome to the Music Veranda. At the outset, I welcome you all, and I'm very grateful to you for giving me this opportunity. I welcome all the viewers also. So, आज की शाम जो है वो जगजीत सिंह जी के नाम है, और मुझे उनके कुछ शब्द याद आ रहे हैं। शुरू में उन्होंने कहा था, कुछ यादें ऐसी होती हैं, कुछ गीत ऐसे होते हैं, कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जो हमारे दिल के बहुत बहुत करीब होते हैं और जो जिंदगी भर हमारे साथ साथ चलते हैं। ये शब्द जगजीत सिंह जी ने अपनी एक म्यूजिक एल्बम क्लोज टू माई हार्ट उसमें नरेट किए थे। बहुत खूबसूरत अल्फाज हैं, और ये शब्द मुझको इस समय लग रहा है कि हम जगजीत सिंह के जी के बारे के साथ साथ चल उनके ऊपर लागू हो रहे हैं, वही बात आज हमारे जहन में उनके लिए बसी हुई। आज भी जगजीत सिंह जी हमारे दिल के बहुत करीब हैं और हमारे जिंदगी के सफर में हर मोड़ पर उनकी यादें यूं ही हमारे साथ साथ चलती रहेंगी। फॉर हाउ कैन यू फॉरगेट अ पर्सन हु गेव यू सो मच, ही वॉज अनपैरेलल्ड, मेस्मराइजिंग, एंड ही वॉज एन इंस्टीट्यूशन इन हिमसेल्फ। हिज सोलफुल म्यूजिक कॉम्पोजिशंस दे एक्टेड यू नो लाइक म्यूजिक थेरेपी, एंड इट In the words of Gulzar ji, it was like a marham, you know, it had a balming influence on the human psyche. And
is what, as if he was spinning a magical spell with his mellifluous voice, velvety touches, silky touches, something which is really unforgettable. And till today, हम लोग उनके गीतों को गुनगुनाते हैं और उनके सामने लगता है कि अब वो एरा चला गया तो अब कुछ जचता नहीं है उसके सामने. उन्होंने म्यूजिक को कॉमन मैन तक पहुंचाया. कितनी बड़ी कॉन्ट्रीब्यूशन थी, क्योंकि उनसे पहले जो म्यूजिक था उर्दू नोइंग लोगों को ही समझ में आता था. छोटी छोटी महफिलें होती थी जिसमें कि लोग सेलेक्ट ऑडियंस वुड गो एंड नोइंग उर्दू एंड ऑल सोफिस्टिकेटेड काइंड ऑफ थिंग. लेकिन उन्होंने कॉमन मैन के पास किस तरह से खूबसूरती से अपने अंदाज में सिंप्लीफाई करके गजल को डीमिस्टिफाई करके पहुंचाया, ये एक बहुत बड़ा क्रेडिट. और इतने साल फॉर 40 years, लाइक 4 decades, ही वाज द गजल किंग इन आवर म्यूजिक सीन. नो वंडर ही गॉट द पद्म भूषण. एंड वेल, प्रायर टू हिम मदन मोहन जी सेमी क्लासिकल म्यूजिक से बहुत सुंदर सुंदर गजलें फिल्म म्यूजिक में दिया करते थे, जो हम लोग बहुत एडमायर करते थे. बट आफ्टर हिज डिमाइज देन जगजीत सिंह जी टुक ओवर, एंड उसके बाद से तो इट्स हिस्ट्री. अब वो लता मंगेशकर जी के बहुत बड़े फैन थे, इफ यू नो. वो उनको आइडियलाइज करते थे. और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि एक सजदा, जो उनकी बहुत ब्यूटीफुल गजल एल्बम है, उसके जो म्यूजिक था उन्होंने 10 साल तक उसको सेव करके रखा कि जब भी मुझे कभी मौका मिलेगा मैं लता जी के साथ गाने का, तो मैं ये धुने अपनी इस्तेमाल करूँगा. मतलब ही वॉज सो ग्रेटली इम्प्रेस बाय हिम. ऑफकोर्स मेहदी हसन जी उनके रोल मॉडल थे और वो उनको अपना गुरु ही मानते थे. और पाकिस्तान में जाके उन्होंने बहुत सारी महफिलें की. और जब मेहदी हसन जी इन हिज लेटर ईयर्स बहुत बीमार हो गए थे, तो उन्होंने वहाँ जो एक कॉन्सर्ट किया पाकिस्तान में जाके जगजीत सिंह जी ने, उसमें उनको इंस्टेंटली 1 crore rupees ही गॉट फ्रॉम दैट कॉन्सर्ट. एंड ही गिफ्टेड इट टू मेहदी हसन जी. सच वॉज हिज डेडिकेशन टूवर्ड्स हिम. वेल, जहाँ तक मेरे कॉलम की बात है, वो तो आपको इन्होंने बता ही दी है कि मैं आई वॉज अ कॉलमिस्ट. और मैं साइकोलॉजी कॉलम के साथ साथ जगजीत सिंह जी के आर्टिकल्स लिखती थी उनकी. आई वॉज सच एन आर्डेंट फैन ऑफ जगजीत सिंह जी. तो मैं, मुझे अपॉर्चुनिटी मिली, मैंने ये कुछ आर्टिकल्स आप देख रहे हैं. ये मैंने, ये लाइफ पॉजिटिव का आर्टिकल है जो मेरेकल के बारे में लिखा, उनका जो म्यूजिकल मेरेकल है. और इस तरह हिंदुस्तान टाइम्स में टाइम एंड अगेन आई यूज टू राइट अबाउट हिम एंड ऑल्सो म्यूजिक लाइव कॉन्सर्ट्स. ऐसा कोई लाइव कॉन्सर्ट शायद ही होगा जो दिल्ली में श्री फोर्ट वगैरह में हुआ हो और मैंने ना अटेंड किया हो. आई वॉज ऑलवेज अटेंडिंग एंड देन आई यूज टू राइट अबाउट इट इन डेप्थ. तो ही गॉट इम्प्रेस्ड आफ्टर रीडिंग ऑल दोज थिंग्स. एंड इट वॉज अ गोल्डन डे ऑफ माई लाइफ व्हेन सडनली द फोन बेल रैंग एंड ही इन्वाइटेड मी फॉर अ मीटिंग. उस मीटिंग में, दैट लास्टेड फॉर ओवर एन आवर, एंड ही टोल्ड दैट यू नो, शराब अब शबाब से उठकर, ऊपर उठकर भी हमारी ये जिम्मेवारी है कि जो समाज के जो बर्निंग इश्यूज हैं उनके बारे में भी वी शुड कंपोज म्यूजिक एंड ऑफर इट टू आर ऑडियंस. एंड इफ यू रिमेंबर, क्राई फॉर क्राई उनका एक बहुत ब्यूटीफुल एल्बम था चाइल्ड रिलीफ एंड यू ऑर्गेनाइजेशन के लिए, जिसमें उन्होंने इस तरह की गजलें गाई हैं जो बहुत मुश्किल है उस पर म्यूजिक कंपोज करना. जैसे एक फार्मर कह रहा है, अब मैं राशन की कतारों में नजर आता हूँ, अपने खेतों से बिछड़ने की सजा पाता हूँ. इमेजिन हिज थॉट, कितना उसको टॉर्चर मिल रहा है. देन अनदर इशू लाइक, ना मैं हिंदू ना मैं मुसलमान, मुझे जीने दो. ये भी एक बहुत ब्यूटीफुल एल्बम म्यूजिक था, कंपोजिशन था उनका. तो इस तरह के इश्यूज के ऊपर गाना उनको बहुत पसंद था. एंड ही इनफैक्ट टोल्ड मी दिस इज द वन जगजीत स्पिन्स हिज मैजिक वेब. उन्होंने मुझको बोला भी उस मीटिंग में कि अगर आप इस तरह के इश्यूज पे लिखेंगे ना, यू राइट, सो यू राइट ऑन सच इश्यूज, देन आई कैन परहैप्स कंपोज म्यूजिक ऑन दैट. इमेजिन. एंड देन ही वाज वेरी जेनरस एंड ही गिफ्टेड मी टू ऑफ हिज बंगाली म्यूजिक एल्बम्स. जो उनमें से एक थी तृष्णा, जो चित्रा जी के साथ उन्होंने गाई थी बंगाली एल्बम्स उन्होंने. और बहुत अच्छी, इट वॉज अ रियली मेमोरेबल ब्यूटिफुल इवनिंग जिसकी याद मैं कभी भूल नहीं सकती हूँ. फिर उसके, इनके डिवोशनल म्यूजिक के जो एल्बम्स थे वो बहुत ब्यूटिफुल यूनिक थे. वो
लाइक यू नो माँ, अगर आपने सुनी हो, जरूर सुनी होगी सबने, माँ, देन सांवरा, करुणा, शिवा, ऑल दीज they were so soulful and unique. Aur aisa lagta tha as if he has bridged the gap between the listener and God. Instantaneously hame lagta ki hum bhagwan ke kitne kareeb ho gaye. Awaaz mein unke itni ruhaniyat thi aur straight from the heart he would sing. To ye sab jo unique ghazals music albums unki devotional thi, isse inspire hoke mujhe laga, since I am also into spirituality, in fact kafi arse se hoon, तो मुझे लगा कि आई शुड डेडिकेट सिंग ऑल हिज सॉन्ग्स, डिवोशनल सॉन्ग जो भजन थे, और इन्हीं एल्बम्स में से मैंने वो गाने उन्हीं के गाए हुए गा के एज ए ट्रिब्यूट उनको ऑफर किया, मतलब डेडिकेट किया. तो ये सब बहुत सी मेमोरीज हैं, ऐसे तो बहुत कुछ कैन गो ऑन बट टाइम की कंस्ट्रेंट है. तो फिलहाल मुझे गालिब का एक शेर याद आ रहा है, उनको हम इतना मिस करते हैं जगजीत सिंह जी को, और उनके जाने के बाद ये शेर उनके ऊपर बिल्कुल लागू होता है. थी जो एक शख्स के तसव्वुर से, थी जो एक शख्स के तसव्वुर से, अब वो रानाई ये ख्याल कहाँ. मतलब जो ब्यूटी ऑफ थॉट हम उनके बारे में सोचने से ही जो हमारे मन में आ जाती थी, वो ब्यूटी, वो थॉट, वो डेप्थ, अब वो कहाँ है. मतलब इट इज गॉन, अ वैक्यूम हैज बीन क्रिएटेड आफ्टर ही लेफ्ट. और बट ही इज इमॉर्टलाइज इन आर हार्ट्स. ऑफ कोर्स देयर कैन नॉट बी अनदर जगजीत सिंह इन ऑन दिस प्लेनेट. अब तो वो कुछ सवाल ही नहीं है, अब वो जमाने गए, और अब हमें इस बात से somehow अपने आप मन को वही ना, हमने फिर दिल ने एक तमन्ना की, फिर दिल को हमने समझाया वाली बात. सो वी हैव टू कंटेंट ourselves विद दैट कि अब वो ख्याल, वो रानाई, वो सब तो अब नहीं आ सकती है, लेकिन हम उनकी यादों में ही खोए रहेंगे और हमेशा उनके लिए दुआ करेंगे कि हमें जहाँ भी वो हैं भगवान उनको बहुत बहुत शांति दें, खुशी दें, और वो अपने आप में फुलफिल्ड रहें. ये हमारा उनके लिए हमारी प्रार्थना है. तो इन्हीं शब्दों के साथ आज मैं आपके सामने पेश करूंगी एक नज्म उन्हीं की गाई हुई. ये नज्म लिखी है राजेंद्र रेवर ने, फिल्म अर्थ से है. उन्होंने बताया, वो ये भी बताया करते थे कि नज्म और गजल में क्या फर्क. He had a very beautiful way of expressing that. तो खैर ये वो तो एक दूसरी स्टोरी है, बट ये नज़म जो है, तेरे खुशबू में बसे खत में जलाता कैसे, ये अर्थ फिल्म से है. तो आपकी पेश नजर करती हूँ. तेरे खुशबू में बसे खत में जलाता कैसे, प्यार में डूबे हुए खत में जलाता कैसे, तेरे हाथों के लिखे खत में जलाता कैसे, जिनको दुनिया की निगाहों से छुपाए रखा, जिनको एक उम्र कलेजे से लगाए रखा, दिन जिनको जिन्हें ईमान बनाए रखा, तेरे खुशबू में बसे खत में जलाता कैसे, जिनका हर लफ्ज मुझे याद है पानी की तरह, याद थे मुझको जो पैगाम जुबानी की तरह, मुझको प्यारे थे जो अनमोल निशानी की तरह, तेरे खुशबू में बसे खत में जलाता कैसे, तूने दुनिया के
निगाहों से जो बच कर लिखे साल हा साल मेरे नाम बराबर लिखे कभी दिन में तो कभी रात को उठ कर लिखे तेरे खुशबू में बसे खत मैं जलाता कैसे प्यार में डूबे हुए खत मैं जलाता कैसे तेरे हाथों के लिखे खत मैं जलाता कैसे तेरे खत आज मैं गंगा में बहाया हूँ तेरे खत आज मैं गंगा में बहाया हूँ आग बहते हुए पानी लगा आया हूँ थैंक यू थैंक यू सो मच डॉक्टर अपर्णा आपने इस महफिल को एक अलग ही लेवल पे इट्स बहुत सोलफुल और बहुत ही ओवरवेलमिंग हो गई है आज की शाम थैंक यू सो मच फॉर ऑल दोज मेमोरीज थैंक यू सो मच एंड नाउ कैन आई रिक्वेस्ट मधु मुकेश जी मैं रेडी हूँ मैडम और मैं जगजीत सिंह साहब के लिए तो यूं कुछ भी कहना मतलब बहुत ही मुश्किल है उनकी इतनी खूबियां हैं कि उन्हें कैसे गिना जाए कैसे गिनाया जाए किस तरह से उन्हें कभी भूल तो हम सकते ही नहीं है जगजीत साहब को और उनकी आवाज में ही खनक थी आवाज में ही म्यूजिक था अगर वो वैसे भी बगैर म्यूजिक के भी अगर कहीं वो परफॉर्म करते या कोई अंतरा वगैरह गाते तो उन्हें म्यूजिक का वैसा जरूरत नहीं होता था आवाज में ही उनका म्यूजिक था और जैसा कि अभी हाल डॉक्टर अपर्णा ने लिया है नज्म में भी एक नज्म पढ़ना चाहूंगा बात निकलेगी तो दूर तक जाएगी और प्लीज ये आपके सामने पेशे खिदमत है बात निकलेगी तुझे दूर तलक जाएगी लोग बेवजह उदासी का सबब पूछेंगे ये भी पूछेंगे कि तुम इतनी परेशान क्यों हो उंगलियां उठेंगी सूखे हुए बालों की तरफ एक नजर देखेंगी गुजरे हुए सालों की तरफ चूड़ियों पर भी कई तंज किए जाएंगे कांपते हाथों पे भी फिक्रे कसे जाएंगे लोग जालिम है हर एक बात का ताना देंगे बातों बातों में मेरा जिक्र भी ले आएंगे बातों बातों में मेरा जिक्र भी ले आएंगे उनकी
की बातों का जरा सा भी असर मत लेना, वरना चेहरे के तासु से समझ जाए। चाहे कुछ भी हो सवालात ना करना उनसे, चाहे कुछ भी हो सवालात ना करना उनसे, मेरे बारे में कोई बात न करना से। बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाए। थैंक यू। क्या बात है रूपेश जी, और ये मेरी फेवरेट गजल है, और आई एम श्योर ये हम में से बहुतों की बहुत फेवरेट गजल होगी। बहुत सुंदर गाई आपने, बहुत सुंदर निभाई, थैंक यू सो मच। और सीनियर होने के नाते मैं आज एक थोड़ा सा लिबर्टी ले रही हूँ, क्योंकि मुझे एंजॉय करना है, तो मैं दिवाकर को बोल रही हूँ को-होस्ट करने के लिए। सो दिवाकर, प्लीज टेक अहेड दिस इवनिंग। और उसके पहले मैं कुछ बोलना चाहूंगी जगजीत साहब के लिए। लोग तो बहुत आते हैं महफिल में, आते चले जाते हैं, लेकिन कुछ ही होते हैं जो पूरी महफिल को रोशन कर जाते हैं और जग जीत जाते हैं। ऐसे है हमारे जगजीत सिंह साहब। सो ओवर टू यू दिवाकर, एंड प्लीज टेक इट अहेड, आई विल कीप गाइडिंग यू। थैंक यू। थैंक यू सो मच अनिला मैम, और आज की शाम इतनी खूबसूरत है। पहले तो धन्यवाद करना चाहूंगा अपर्णा मैम का कि उन्होंने जगजीत सिंह जी के बारे में इतना कुछ बताया हमें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और प्रणाम करता हूं आपको सबसे पहले, और हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं उन सभी को मैं दिवाकर चौबे की ओर से प्रणाम करता हूँ। बहुत ही आनंदित आज की शाम है, और इस शाम को और हसीन करने की कोशिश करेंगे हम सभी। और अनिला मैम ने अब आगे की जो कार्रवाई है वो मेरे ऊपर सौंप दी है, सो उसके लिए सबसे पहले अनिला मैम का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि उन्होंने इतनी प्यारी शाम सजाई। थैंक यू सो मच अनिला मैम। और आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं जगजीत सिंह जी का, जगजीत सिंह जी के नज़्म, तो आगे चलते हैं इसी कारवा को लेके। और मैं देख रहा हूँ यहाँ पर चारू शर्मा जी भी हैं, सो मैं उनसे भी दो शब्द सुनना चाहूंगा जगजीत सिंह जी के बारे में। What do you, चारू मैम? Thank you. हमारी तो इतनी वो है ही नहीं हैसियत कि हम जगजीत सिंह जी के बारे में कुछ कहें। वो इतने महान कलाकार थे, एक गजलों के बादशाह थे। मैं बहुत ज्यादा उनकी फैन हूँ, बहुत सारी मतलब गजलें सारी मैं हमेशा गजल सुनती हूँ तो जगजीत सिंह जी की सुनती हूँ। उनके जैसा तो कोई हो ही नहीं सकता, और बहुत बड़ी कमी महसूस करते हैं उनकी। और इससे ज्यादा तो मैं क्या कहूँ, क्योंकि कुछ शब्द ही नहीं है उनके लिए बोलने के लिए। वो इतने अच्छे थे, इतने अच्छे गायक थे, इतने कि मैं बता नहीं सकती, कुछ बोल नहीं सकती। हाँ, लेकिन अब इनकी एक गजल है फिल्म साथ साथ की, तुमको देखा तो ये ख्याल आया, जो कि मैं गाने जा रही हूँ। और कोई गलती हो तो मेरे को उसके लिए क्षमा करें, कोशिश करूंगी कि बहुत अच्छा गा सकूं। थैंक यू। तुमको देखा तो ये ख्याल आया, तुमको देखा तो ये ख्याल आया, जिंदगी धूप तुम घना साया, तुमको देखा तो ये ख्याल आया, आज फिर दिल एक तमन्ना के, आज फिर दिल एक तमन्ना के, आज फिर दिल को हमने समझाया, आज फिर दिल को हमने समझाया,
जिंदगी रूप तुम घना साया, तुमको देखा तो ये ख्याल आया, तुम चले जाओगे तो सोचेंगे, तुम चले जाओगे तो सोचेंगे, हमने क्या खोया हमने क्या पाया, हमने क्या खोया हमने क्या पाया, जिंदगी रूप तुम घना साया, तुमको देखा तो ये ख्याल आया। थैंक यू। क्या बात है चारू मैम, बहुत बहुत खूबसूरत ये गजल, जितनी खूबसूरत है उतनी खूबसूरती के साथ आपने इसको निभाया भी, बहुत शुक्रगुजार हैं हम आपके। और आगे इसी कारवा को लेके चलते हैं, और आज जैसा कि मैंने बोला कि हम जगजीत सिंह जी के गजलों को सेलिब्रेट कर रहे हैं, सो अब मैं बुलाना चाहूंगा उस शख्सियत को जो कि जिन्हें हम कहते हैं म्यूजिक वरांडा के सुरों के शमशेर, जिनको बोला जाता है विनय भाई को, और ये गजल में इनको महारत है, और मैं बस अब मैं इनसे सुनना चाहता हूँ गजल। विनय भाई ओवर टू यू। मैं भी चाहूंगा, गजल में कोई महारथी नहीं हूँ, मैं तो ऐसे ही अभी बस शुरुआती स्टेज में हूँ, बस सीख ही रहा हूँ, कोशिश करता हूँ गाने की। आज मैं जगजीत सिंह जी की एक बहुत ही प्यारी गजल आपको सुना रहा हूँ, अगर हम कहें और वो मुस्कुरा दें। क्या बात है। अगर हम कहें वो मुस्कुरा दे, अगर हम कहें वो मुस्कुरा दे, हम के लिए जिंदगानी लुटा दे, अगर हम कहें मुस्कुरा दे, हम उनके लिए जिंदगानी लुटा दे, हर एक मोड़ पर हम गमों को सजा दे, हर एक मोड़ पर हम गमों को सजा दे, चलो जिंदगी को मोहब्बत बना दे, अगर हम कहें और वो मुस्कुरा दे। अगर खुद को भूले तो कुछ भी ना भूले, अगर खुद को भूले तो कुछ भी ना भूले, ये चाहत में कि खुदा को बुला दे, अगर हम कहें और मुस्कुरा दे, अगर हम कहें मुस्कुरा दे, कभी गम की आंधी जिन्हें छू न पाए, कभी गम की आंधी जिन्हें छू न पाए, वफाओं में हम वो नशे मन बना दे, अगर हम कहें और वो मुस्कुरा दे, अगर हम कहें और वो
थैंक यू। क्या बात है विनय भाई, बहुत खूबसूरत यार। मतलब मैंने आपको गजल का उस्ताद कह के कोई गलती नहीं की, इतनी बखूबी आपने इस गजल को निभाया है, मतलब दिल लूट लिया आपने भाई। बहुत खूबसूरत, बहुत ही ज्यादा खूबसूरत, इससे बढ़िया ट्रिब्यूट नहीं हो सकता जगजीत सिंह जी को। थैंक यू दिवाकर भाई, मुझे बहुत खुशी हुई कि जब एक अच्छा खासा सीखा हुआ व्यक्ति, अच्छा कलाकार जब कॉम्प्लीमेंट देता है तो काफी मतलब अच्छा लगता है। गुरु जी को मैं प्रणाम करता हूँ। और हाँ, हमारे एफबी व्यूअर्स को बताना चाहूंगा, हमारे बीच में हमारे गुरुजी, हमारे वेरेंडा के गुरुजी भी मौजूद हैं, उनको सभी प्रणाम करते हैं और यहाँ से शत-शत नमन है गुरुजी को, और बस उनका आशीर्वाद हम सभी पर बना रहे यही कामना करते हैं, और उनका आशीर्वाद हम सभी पर सदैव बना रहता है हमेशा हमेशा। आप लोग ऐसे ही रंगारंग कार्यक्रम करते रहो, बहुत अच्छा लगता है सुन के। और मैं जगजीत सिंह के बारे में क्या बताऊं, वो तो बहुत हाई नोट्स में गाना नहीं गाया उन्होंने, ये खासियत, नीचे नीचे गा के चले गए। कभी आप उनको हाई नोट्स में गाना नहीं सुनते होंगे, सब बेस में गाया करते थे। उनकी उनकी जो वॉइस क्वालिटी, गुलाम अली साहब तारीफ किया करते थे कि अगर ये आवाज मेरे पास होती ना पता नहीं हम क्या कर लेते। गुलाम अली साहब जो कि इतनी बेहतरीन मतलब गजल सिंगर थे, और वो जगजीत सिंह की आवाज के दीवाने तो लोग कई लोग थे। तो हमारा बहुत बड़ा क्षति है उनका जाना हमारे लिए, मतलब गजल के क्षेत्र में। और वो थे जो मतलब जगह मतलब गजल जिंदा था, मतलब गजल बहुत ही अच्छा चला था, मतलब मॉडर्न युग में जगजीत सिंह बहुत अच्छा आए हुए थे। और उनकी गायकी में क्या बताऊं, कभी हाई नोट्स में नीचे नीचे इतने बेहतरीन क्रिएटिविटी, इतनी अच्छी अच्छी कंपोजिशन वो गा के गए जो कि बेहतरीन, उनकी जवाब नहीं होठों से छू ले तुम, उसके बाद हो गया तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, ये सब सारे बेहतरीन गजल था उनका जो मतलब उनकी मतलब काफी ज्यादा। तो हमारे लिए कहते इतनी बड़ी हस्ती हमारे बीच में आज नहीं है तो बहुत बड़ी क्षति है। मैं आज उनके दिन में उनका तो रंगारंग कार्यक्रम आप लोग ये बशिश आपको गा रहे, ये बहुत अच्छी बात है। और मैं कहता हूँ और बेहतरीन गजल उनके चुने हुए गजल सब सुनाओ मुझे, आज मैं सुनना चाहता हूँ आज के दिन ये चीजें। आज उनको ये सब ऊपर से देख रहे होंगे जगजीत सिंह जी की, आज उनकी गजल की यहाँ पे आज म्यूजिक बैंडा प्लेटफॉर्म पे उनका गाना गजल चल रहा है, ये तो बहुत बड़ी बात है ये। और आप इतने बड़े बड़े हस्ती आए हैं यहाँ पे, और ये इससे बेहतरीन क्या हो सकता है। और मेरे शिष्य तो खैर क्या बताऊँ, मेरे शिष्य तो खैर मेरा तो नाम रोशन कर ही रहे हैं और आगे भी करेंगे, और उम्मीद करता हूँ कि ये आगे और बेहतरीन हो, ये बैंडा खूब खूब फले, खूब आगे जाए। और आप लोग ऐसे ही आते रहिए, बेहतरीन नए नए कार्यक्रम होते रहे हमारे म्यूजिक बैंडा पर। अनिला जी को कितना बहुत बहुत धन्यवाद, अनिला जी को जो इस तरह के प्रोग्राम क्रिएट करते हैं, इस तरह के प्रोग्राम लेके आते हैं। तो मैं कहता हूँ ऐसे ही होते रहना चाहिए, मैंने उस दिन कहा था नई सोच नई उमंग के साथ काम करना है म्यूजिक बैंडा में, ये हो रहा है आज, ये बहुत ही। तो मेरा दिवाकर आपको बहुत बहुत आशीर्वाद, विनय बहुत अच्छा गाया तुमने, बहुत अच्छा लगा मुझे। मैं क्योंकि मैं अभी स्वस्थ नहीं हूँ तो मैं भी आज गाने का मेरा भी मन हो रहा है, मैं जरूर गाता हूँ, तो आप लोग सुनाओ आज मुझे। बहुत बहुत धन्यवाद गुरुजी आपके आशीर्वाद के लिए, आप सभी के आप ही के आशीर्वाद से हम सभी आज गा बजा रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया गुरुजी। और इस कारवा को आगे ले चलते हुए बहुत ज्यादा समय ना खींचते हुए हम गजल आज उनकी गाएंगे जगजीत सिंह जी की। सो एक और प्यारी सी गजल सुनते हैं हमारी प्यारी नीना मैम से। सो गुजारिश करना चाहूंगा नीना मैम से कि वो आए और अपनी मधुर आवाज में हमें एक जगजीत सिंह जी का प्यारा गजल सुनाए। ओवर टू यू नीना मैम। एंड व्हाट टू से अबाउट लेजेंड जगजीत सिंह सर, कुछ भी कहेंगे वो अतिशयोक्ति होगी, तो इसलिए कुछ ना बोलते हुए बस मैं उनके लिए कुछ गाना चाहूंगी। और ये उनका एक इट्स अ सॉन्ग बट इट्स अ ब्यूटीफुल नंबर। परदेश में हर देश में निकला होगा चांद, हम तो है परदेश में निकला होगा चांद, अपनी रात की छत पर कितना तनहा होगा चांद, हम तो है परदेश में निकला होगा चांद, जिन आँखों में काजल बन कर तेरी काली रात, जिन आँखों में काजल बन कर तेरी काली रात, उन आँखों में आंसू का
हम तो है परदेस में, देश में निकला होगा चांद, अपनी रात की छत पर कितना तन्हा होगा चांद, हम तो है परदेस में, देश में निकला होगा चांद। थैंक यू, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा, वेरी यू सो मच। एंड नेक्स्ट कैन आई रिक्वेस्ट दिवाकर नाउ टू परफॉर्म? जी जरूर अनिला मैम, आज मेरा सौभाग्य है कि मैं जगजीत सिंह जी के लिए आज कुछ गा पाऊंगा। अगर वो ऊपर से देख रहे होंगे तो बस मेरा एक छोटा सा ट्रिब्यूट है, और अगर गाते वक्त कहीं मैं बहक जाऊं, थोड़ा सा इमोशनल हो जाऊं, तो उसके लिए क्षमा चाहूंगा। और आज मैं जगजीत सिंह जी की वन ऑफ द मोस्ट फेमस गजल में से एक गाने जा रहा हूँ, चिट्ठी ना कोई संदेश, क्योंकि हम सभी उन्हें बहुत मिस करते हैं। सो ये एक मेरा छोटा सा ट्रिब्यूट है जगजीत सिंह जी को। उस वक्त कहाँ थे हम, कहाँ तुम चले गए, चिट्ठी न कोई संदेश, जाने वो कौन संदेश जहाँ तुम चले गए, कहाँ तुम चले गए, किस दिल पे लगा के थे जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए। लास्ट वाला अंतरा जो मैं गाने जा रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ। अब यादों के कांटे इस दिल में चुभते हैं, ना दर्द ठहरता है ना सूरते हैं, तुम्हें ढूंढ रहा है प्यार, हम कैसे करें इकरार के हाँ तुम चले गए, चिट्ठी न कोई संदेश जाने वो कौन संदेश जहाँ तुम चले गए, कहाँ तुम चले गए, इस दिल पे लगाते थे जाने वो कौन संदेश जहाँ तुम चले गए, हो कहाँ तुम चले गए, कहाँ
और हाँ, ये शिकायत और ये जज्बात हमेशा हमारे मन में रहेगा कि आप कहाँ चले गए, बहुत कुछ रह गया अनसुना जो कि हम लोग सुनना चाहते थे. एंड प्लीज टेकिंग इट अहेड, मनीषा, ओवर टू यू. थैंक यू अनिला जी. आज की शाम जगजीत सिंह जी के नाम. आज बार बार अभी बैठे बैठे मुझे बार बार कानों में वही आवाज़ जगजीत सिंह की आ रही है जब मैंने उनका लाइव शो सुना था. तो उन्होंने कुछ लाइनें बोली थी तो वो कान में मेरे आज बार बार आ रही है. तो वो पहले मैं पढ़ती हूँ और फिर उसके बाद में मेरी गज़ल स्टार्ट करती. कुछ लोग यूं ही शहर में हमसे भी खफा है, हर एक से अपनी भी तबीयत नहीं मिलती. देखा था जिसे मैंने कोई और था शायद, वो कौन है जिसे तेरी सूरत नहीं मिलती. हंसते हुए चेहरों से है दुनिया की जीनत, रोने को यहाँ वैसे फुर्सत नहीं मिलती. तो ये उन्होंने अपने शो में बोला था तो मुझे बार बार वही कानों में गूंज रही है उनकी आज आवाज. आज उनके लिए मैं गजल गा रही हूँ. वाजिदा तबस्सुम जी ने लिखा है उसको. बहुत फेवरेट गजल है मेरी उनकी है. तो चल कुछ न कुछ तो जरूर हो ना है, कुछ न कुछ तो जरूर हो ना है. सामना आज उनसे हो ना है, सामना आज उनसे हो ना है. जिंदगी और मौत का मतलब, जिंदगी और मौत का मतलब तुमको पाना है, तुमको खोना है. तुमको पाना है, तुमको खोना है. कुछ न कुछ तो जरूर होना है. सामना आज उनसे होना है. तोड़ो फेंको रखो करो कुछ भी, तोड़ो फेंको रखो करो कुछ भी. दिल हमारा है क्या खिलौना है, दिल हमारा है क्या खिलौना है. दिल हमारा है क्या खिलौना है. कुछ न कुछ तो जरूर होना है. सामना आज उनसे होना है. उठ के महफिल से मत चले जाना, उठ के महफिल से मत चले जाना. तुमसे रोशन ये कोना कोना है, तुमसे रोशन ये कोना कोना है. सामना आज उनसे होना है, सामना आज उनसे होना है. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर. ओवर टू यू.
आई होप यू सो मच या मैं मतलब मैं आज इतना खो गया हूं क्योंकि हम सभी बहुत बड़े एडमायरर्स हैं जगजीत सिंह जी के और हमारी हमारी नस नस में उनका संगीत बहता है क्योंकि जो संगीत प्रेमी है वो जगजीत सिंह जी की गजल ना सुने ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि वो एक ऐसे शख्सियत थे जिनको सभी प्यार करते थे जिनकी आवाज के सभी कायल थे सो मैं ज्यादा ना बोलते हुए क्योंकि मैं थोड़ा सा इमोशनल हो गया हूँ इस शाम में लेकिन आगे चलते हैं इस कारवा को लेके और मैं गुजारिश करना चाहूंगा हमारी प्यारी शांतना मैम से कि वो अपने प्यारी आवाज में एक जगजीत सिंह जी की नज़्म सुनाए ओवर टू यू शांतना मैम थैंक यू दिवाकर गुड इवनिंग ऑल जगदीश साहब के लिए हम क्या बोले वो अपने आप में एक सब कुछ है ही हैज अ वेरी नाइस ऑरा और मेरे को गाने का सौभाग्य मिला उनका एक गजल सो लेट्स स्टार्ट होश वालों को खबर क्या बेखुदी क्या चीज है होश वालों को खबर क्या बेखुदी क्या चीज है इश्क कीजिए फिर समझिए इश्क कीजिए फिर समझिए जिंदगी क्या चीज है होश वालों को खबर क्या बेखुदी क्या चीज है होश वालों को खबर क्या बेखुदी क्या चीज है उनसे नजरे क्या मिली रोशन फिजाए हो गई उनसे नजरे क्या मिली रोशन फिजाए हो गई आज जाना प्यार की जादूगरी क्या चीज है आज जाना प्यार की जादूगरी क्या चीज है इश्क कीजिए फिर समझिए इश्क कीजिए फिर समझिए जिंदगी क्या चीज है होश वालों को खबर क्या बेखुदी क्या चीज है होश वालों को खबर क्या बेखुदी क्या चीज है थैंक यू सो मच होप यू ऑल लाइक इट वेरी नाइस क्या बात है क्या बात शांतना बहुत बहुत खूबसूरत जितनी खूबसूरत आपकी आवाज है उतना ही खूबसूरत आपने इस गजल को निभाया है बहुत खूबसूरत बहुत बहुत शुक्रिया आपका शांतना मैम और गुरुजी बताएंगे कि मैं ठीक गाया कि नहीं गुरुजी प्लीज गुरुजी से थोड़ा से देर में हम उनसे भी बातें करेंगे लेकिन थोड़ी सी समय की पाबंदी है शांतना मैम माफी चाहूंगा लेकिन अब इसी कारवा को आगे ले चलते हुए मैं गुजारिश करना चाहूंगा एक बार फिर से मधु मुकेश सर से कि वो आए और अपनी मधुर आवाज में जगजीत सिंह जी की एक और नज़्म पेश करें तो व्हाट यू मधु मुकेश सर थैंक यू दिवाकर भाई और मैं अब ले रहा हूँ झुकी झुकी सी नजर बेकरार है कि नहीं क्या बात है वन ऑफ माय फेवरेट गजल्स माय फेवरेट प्रणाम गुरुजी झुकी झुकी सी नजर
बेकरार है के नहीं, झुकी झुकी सी नजर बेकरार है के नहीं, दबा दबा सा सही दिल में प्यार है के नहीं, झुकी झुकी सी नजर तू अपने दिल की जवां धड़कनों को गिन के बता, तू अपने दिल की जवां धड़कनों को गिन के बता, मेरी तरह तेरा दिल बेकरार है के नहीं, दबा दबा सा सही दिल में प्यार है के नहीं, झुकी झुकी सी नजर तेरी उम्मीद पे ठुकरा रहा हूँ दुनिया को, तेरी उम्मीद पे ठुकरा रहा हूँ दुनिया को, तुझे भी अपने पे ही ऐतबार है के नहीं, दबा दबा सा सही दिल में प्यार है के नहीं, झुकी झुकी सी नजर। थैंक यू। बहुत खूब मधु मुकेश सर, बहुत खूब। ओवर टू यू अनिला मैम। थैंक यू सो मच दिवाकर, और ऐसा लग रहा है ये शाम चलती रहे लेकिन अंजाम देना है आज इस शाम को, और इतनी सुंदर आज ये शाम रही है। और कल जैसा कि हमने बोला विनी पंछी सर शूकी बहुत वेरांडा से क्लोज है और ही इज अ वेरी गुड फ्रेंड ऑफ आवर्स, सो ही इज क्यूरेटिंग अ वंडरफुल प्रोग्राम विद लाइव म्यूजिक। तो ये तो आज हमारा जेस्चर था जो कि हमने जेस्चर होमेश थी जो हमने पे की है, सो थैंक यू एवरीवन फॉर बीइंग पार्ट ऑफ दिस ब्यूटीफुल इवनिंग, एंड आई वुड रिक्वेस्ट माय फ्रेंड गौरव जैन टू काइंडली से बाय टू एवरीवन एंड टू पे आवर ग्रेटिट्यूड टू ऑल हूएवर हैव बीन पार्ट ऑफ दिस शो। ओवर टू यू गौरव जैन। Thank you so much, Anila ji, and I wish everyone all the very best. And thank you so much for lovely contribution by everyone. और जब जगजीत सिंह की बात आती है तो दोस्तों इतने सारे प्यारे गजल हैं, गाने हैं, और हम लोग अभी दोस्त थोड़ी देर पहले बात भी कर रहे थे, एकदम से जैसे मूड बन जाता है और हम लोग कहीं खो जाते हैं, जैसे दिवाकर भाई अभी खो गए थे, चाहे हम खुद गा रहे हैं गाना या सुन रहे हैं। तो मैं दो तीन लाइनें गाना चाहूंगा उनके जगजीत सिंह की, उसके बाद में वी विल रैप अप। सो दिस इज फ्रॉम वन ऑफ माई फेवरेट मूवी तुम बिन, एंड इट इज थोड़ा सा गुनगुनाता हूँ आपको शायद समझ में आ जाए। हम्म
कोई फरियाद तेरे दिल में दबी हो जैसे, कोई फरियाद तेरे दिल में दबी हो जैसे, तूने आँखों से कोई बात कही हो जैसे, जागते जागते एक उम्र कटी हो जैसे, जान बाकी है मगर सांस रुकी हो जैसे। जानता हूं आपको सहारे की जरूरत है, मैं सिर्फ साथ देने आया हूं। सो दिस इज अ डायलॉग इन दिट सॉन्ग एंड आई जस्ट लव दिस मूवी। और कुछ गाने बहुत स्पेशल बन जाते हैं दोस्तों, और जगजीत सिंह की जितनी तारीफ कही जाए वो कम है, तो वो हमेशा हमारे दिल में रहेंगे और हम ही इसी तरह उनकी गजल गीत गुनगुनाते रहेंगे। और पूरी म्यूजिक वरांडा की टीम से मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा हमारे स्पेशल गेस्ट डॉक्टर अपर्णा जी का, जिन्होंने अपने खूबसूरत यादों के साथ, बातों के साथ, किस्सों के साथ और इंटरेस्टिंग नगमों के साथ में अपनी आवाज़ का भी साथ देके बहुत हमारी ये शाम को रंगीन बनाया और इस ओकेजन को ग्रेस किया। थैंक यू सो मच। एंड ऑफकोर्स चारू शर्मा जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद कि शी ज्वाइन द म्यूजिक वरांडा टीम टुडे इन द इवनिंग। एंड इट्स रियली अ ग्रेट फीलिंग दोस्तों कि जब हम लोग अपने छोटे छोटे जो कंट्रीब्यूशन देते हैं उनको याद करते हैं उनके गाने गाते हुए, तो एवरी वन मेकिंग अ लॉट ऑफ यू नो वंडरफुल एफर्ट्स एंड मेकिंग अ डिफरेंस। एंड इसी के साथ मैं इजाजत लेता हूँ आपसे इस शाम से। दो लाइन अनिला जी गाएंगी। हाँ जी, दो लाइन आपसे भी हम जरूर सुनना चाहेंगे। Yes, Anila Singh, come on. Please, not today. I'm so overwhelmed. थैंक यू मुकेश जी, लेकिन कोई गाना जो हो चुका है वो भी गुनगुना सकती हैं। देखो मैं भी एक अच्छा नहीं गाता, लेकिन अंदर से जब इच्छा होती है ना, तो इट इज नॉट अबाउट सिंगिंग गुड, राइट, इट इज अबाउट सिंगिंग। आप दिल से गाते हैं तो दिल तक पहुंचती है आवाज। यस, कम ऑन जगजीत साहब के लिए तो एक ही चीज है, तुमको देखा तो ये ख्याल आया, जिंदगी धूप तुम घना साया, तुमको देखा तो ये ख्याल आया। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच एवरीवन। थैंक यू, थैंक यू मधु मुकेश जी, नीना जी, रेणु जी, दर्शना जी, दिया, गुरु जी एंड मनीषा जी, शांतना, विनय भाई, अनिला जी ऑफ कोर्स एंड ऑल आवर स्पेशल गेस्ट। एंड शायद अनिला जी कुछ और बोलना चाहती है। यस, कल हम सब लोग विनीत जी का प्रोग्राम देखेंगे। यस, और उसकी डिटेल्स जो है आप म्यूजिक वरांडा के फेसबुक पेज पे देख सकते हैं। कीप शावरिंग योर लव एंड ब्लेसिंग्स। आपकी कोई भी सजेशन हो लेट अस नो। थैंक यू सो मच, टेक केयर, स्टे ब्लेस्ड, स्टे सेफ एंड कीप सिंगिंग। एंड थैंक यू जीजे। Thank you. God bless you all. Bye bye. Bye. Good night. Thank you so much. Good night.